क्रिसमस और नए साल को सेलिब्रेट करने के लिए लोग तरह तरह की प्लानिंग कर रहे हैं। ऐसे में फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने और आउटिंग के लिए ज्यादातर लोग पार्क स्ट्रीट का रुख करते हैं, लेकिन यहाँ की बेतहाशा भीड़ और लंबी वेटिंग से लोगों का मूड भी हो जाता है ऑफ। तो अब आपको और वेट करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आ गया है द गज़ीबो। जी हाँ, द गज़ीबो, जो कि लोकेटेड है पार्क स्ट्रीट के बहुत ही करीब एक नंबर पार्क लेन में। एक तो ये है फाइन डाइन मल्टी क्विजिन कंप्लीट फैमिली रेस्टोरेंट, जहाँ पे आप अपने पूरे परिवार के साथ हर ओकेशन का मजा ले सकते हैं। इस रेस्टोरेंट में एट अ टाइम 80 के करीब लोग यहाँ स्वादिष्ट चाइनीज, कॉन्टिनेंटल, मोगलई और इंडियन खानों का जायका ले सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको बर्थडे पार्टी या कोई स्मॉल गैदरिंग की पार्टी करनी है, तो यहाँ पे तकरीबन 20 सीटों का स्पेशल PDR यानी कि प्राइवेट डाइनिंग रूम भी है। और खाने की जहाँ तक बात की जाए, तो आपको बता दें कि यहाँ के सारे शेफ 5-स्टार होटल्स में काम करने का एक्सपीरियंस रखते हैं। खाना भी प्योर हलाल है। इसके अलावा यहाँ पे इंटरनेशनल क्वालिटी का मॉकटेल भी अवेलेबल है। तो नए साल के मौके पे अपनी फैमिली या लव्ड वन को साथ लेकर आ रहे हैं ना द गज़ीबो। गुड इवनिंग, वेलकम टू गज़ीबो। दिस इज अ रेस्टोरेंट, फर्स्ट टाइम यू आर ओपनिंग इन कलकत्ता। तो इट्स स्पेशलिटी जो है इनका खाने का, जो हमारा शेफ है, दे ऑल फ्रॉम 5-स्टार बैकग्राउंड एंड वी विल सर्व मल्टी क्यूज इन रेस्टोरेंट। इट्स अ चाइनीज, कॉन्टिनेंटल, मुगलाई एंड इंडियन एज वेल। सो व्हाट फूड वी विल सर्व, ये क्वालिटी एंड स्टैंडर्ड आपको पार्क स्ट्रीट में यू कैन कंपेयर विद एनी गुड रेस्टोरेंट। आई डोंट टेक द नेम ऑफ द रेस्टोरेंट, बट डेफिनेटली वन पीपल विल कम, दे फील द डिफरेंस विद द सर्विस, द atmosphere, what we will make here, that's main thing. The family people can enjoy with their family and the children also can come and enjoy with their friends and relatives. So that's the main motto to open up this restaurant. Like family ke saath aap enjoy kar sakte, cozy corner, we have a PDR, private dining area. You can enjoy the private dining area with your family and friends with the birthday, anniversary or any get together, family get together. So we will offer you varieties of food, non-veg, veg, all are available, along with the special international mocktail standard, because we don't have a bar license, it's just mocktail, two or more non-alcoholic mixture called mocktail. So we will serve that and you really feel the difference. That much I can assure you. Please do come with your friends and family and enjoy the gazebo. It's yours. Thank you so much. We will offer specialities of ours. We will serve continental food and varieties of continental Chinese, Mughlai and Indian as well. What food I can assure you, the food what we will serve, it will be authentic in taste, authentic in presentation and garnishing. Because our chef is from the 5-star background. I am also from the 5-star background. My intention, people can come and enjoy over here at Gazebo in different manners. You can see the menu. We have a huge menu and we make it very specific. The contents over there, the price and the food, it's a speciality. And I hope this 25th people will come and enjoy at Christmas over with us. And I hope the 31st also does well, because the newer is also knocking the door. So I hope everybody should come to Gazebo and feel the difference from the Park Street. I can assure you the quality, I can assure you the services, I can assure you the price as well. So this is the hip hop place and talk of the town, Gazebo. Now it will be rock. I hope for the best and wish you all a very happy Merry Christmas in advance and Happy New Year. Three cheers for the Gazebo. Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Thank you. Assalamu alaikum. Hello Kolkata. So we are opening today Gazebo at One Park Lane. The restaurant is known as a multi cuisine restaurant. We have a like international kind of mocktails over here we are serving. In entire Park Street area, if you are going day in, day out the restaurant, you can please feel very comfortable at the Gazebo. That I am guaranteed to every person in the Kolkata, those who like reach to the restaurant every day in, day out. That is the specialty of the restaurant. We have a tandoor, we have a Mughlai, Chinese, as well as the continental. So please come
एंड एंजॉय विद योर फैमिलीज एंड फ्रेंड्स एट वन पार्क लेन दी गजेबो। यहाँ पे हम लोगों ने सेग्रीगेशन पार्ट में पूरा रेस्टोरेंट को एंटायर मतलब कि सीटिंग अरेंजमेंट किया है। टोटल कैपेसिटी 80 प्लस का सीटिंग अरेंजमेंट है। या वी हैव अ फैमिली सीटिंग एज अ पीडीए एरिया विच इज ऑलमोस्ट गैदरिंग 20-25% एज वेल एज अ 6% ग्रुप। वी हैव अ सेपरेट सीटिंग। ऑल टुगेदर 80 पीपल्स प्लस हम लोग गैदर कर सकते हैं एट वन टाइम। अपार्ट फ्रॉम दैट इन पार्क लैंड वी हैव ओपन टूडे द गजेबो। ये टोटली हलाल फूड जो हम यहाँ पे सर्व करते हैं। देर इज़ नो एल्कोहल थिंग्स इन द रेस्टोरेंट वेयर मोस्ट ऑफ द पीपल्स कम। देर इज़ अ माइन नियर बाई पार्क स्ट्रीट एरिया इज देर इज़ अ काइंड ऑफ एल्कोहलिक टाइप। सो फैमिली फ्रेंड्स प्लीज़ डू नॉट वरी एनी काइंड ऑफ दैट। प्लीज़ कम विजिट वंस देन यू कैन फील द एनवायरमेंट। आपको समझ में आएगा। वी हैव अ इंटरनेशनल ब्रांड ऑफ काइंड ऑफ फूड्स एंड ऑल। Okay, so I request to every Kolkata peoples, please visit once to the gazebo at One Park Lane. ये रेस्टोरेंट का लोकेशन बहुत अच्छा है। पार्क स्ट्रीट से कनेक्ट होता है और वन पार्क लेन इसका एड्रेस है। वन पार्क लेन कोलकाता 16 हार्ट ऑफ कोलकाता में है। ईजीली फाइंडेबल है और आने के लिए भी रूट्स बहुत कम्फर्टेबल है। यहाँ वैले पार्किंग का ऑप्शन है। सो पार्किंग के लिए भी कोई इशू नहीं है। वी आर कमिंग विद अ टू व्हीलर और अ फोर व्हीलर तो इट्स वेरी कम्फर्टेबल। एंड आफ्टर ऑल हम लोग कोई भी रेस्टोरेंट जाते हैं फॉर फूड। हियर द फूड क्वालिटी इज़ गुड, द हाइजीन इज़ मेंटेन्ड और द वॉट एवर फूड वी आर ईटिंग इट इज़ लाइक इफ यू वॉन्ट पास्ता वी गेट अ गुड टेस्ट ऑफ पास्ता। जो हम लोग को चाहिए होता है मोमो, तो जो मोमो हम लोग को चाहिए होता है इट इज़ लाइक गुड इन एवरी थिंग। दे हैव मुगलाई, वी हैव पास्ताज, वी हैव चाइनीज, वी हैव लाइक कॉन्टिनेंटल एवरीथिंग। वी हैव डेजर्ट्स, मॉकटेल्स एंड वी आर सर्विंग इंटरनेशनल ब्रांड्स ऑफ मॉकटेल। सो ऑल द मॉकटेल्स आर बीइंग इन सर्व्ड इन ड्राई आइस और सम ऑफ देम आर नॉट सर्व्ड इन ड्राई आइस। बट इफ़ यू रिकमेंड द स्पेशलिटी स्पेशल मॉकटेल ऑफ गजेबो देन इट इज़ सर्व्ड इन ड्राई आइस ऑल्सो। सो यर द फूड क्वालिटी एंड एवरी थिंग द एम्बिशियस द इंटीरियर एवरीथिंग इज़ गुड एंड वी आर होपिंग टू ग्रो मोर। अस्सलामुअलैकुम, मैं शगुफा परवीन हूँ। एक्चुअली आज हम लोगों ने द गजेबो रेस्टोरेंट ओपन किया है। ये मतलब फैमिली रेस्टोरेंट है, ठीक है, मल्टी क्यूजिन। जो यहाँ पे इंडियन, इटालियन, चाइनीज़, कॉन्टिनेंटल आपको यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है। यहाँ पे हम लोग छोटा सा गेट टुगेदर कर सकते हैं, जैसे बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट कर सकते हैं, एनिवर्सरी कर सकते हैं। यहाँ पे 80 सीटर्स है तो छोटा मोटा एक होता है गेट टुगेदर, हम लोग आराम से यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे खाना बिल्कुल हलाल है और यहाँ पे लोग एफोर्ड कर सकते हैं। और ये एड्रेस भी एकदम इजी है, किसी को भी मतलब कोई ये दिक्कत नहीं होगा आने में। पार्किंग के लिए भी कोई टेंशन नहीं है। और अभी जो माहौल के टाइम में हम लोगों ने स्टार्ट किया है, ये क्रिसमस है, न्यू ईयर है, ये दोनों चीज़ कनेक्ट करता है क्योंकि सेलिब्रेशन के लिए। और सबसे मेन पार्ट क्या है, यहाँ पे अभी वेकेशन हुआ, वह विंटर वेकेशन है। विंटर वेकेशन में लोग ज़्यादातर बाहर आउटिंग करते हैं, डिनर के लिए बाहर जाते हैं। कुछ लोग हैं जो यहाँ पे पार्क स्ट्रीट आएंगे तो ऑब्वियसली ये यहाँ के लिए कंफर्टेबल भी होगा और फिर खाना के लिए भी आराम होगा क्योंकि यहाँ से खाकर मतलब कि नया कुछ ट्राई करने को मिलेगा। यहाँ मॉकटेल बहुत अच्छा है। ये मतलब कम्प्लीटली फैमिली रेस्टोरेंट है। यहाँ पर मतलब कि अल्कोहलिक कुछ भी नहीं है, नॉन अल्कोहल है यहाँ पर। और इसके बारे में मैं क्या बताऊँ, सब कुछ मतलब टेस्ट है। आइए और टेस्ट करें, टेस्ट करके जाए डेफिनेटली। जब तक कोई आएंगे नहीं तब तक इस चीज़ को समझ नहीं पाएंगे कि गजेबो है क्या। ये रेस्टोरेंट हम लोगों ने आज लाइफ में पहली बार ये कॉन्सेप्ट डाले हैं। मल्टी किचन रेस्टोरेंट है ये। और ये हम लोग सोच रहे हैं कि मतलब सारे लोग फैमिली एंड फ्रेंड्स यहाँ पर आए इन्जॉय करें, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पहली बार लेकर के आए यहाँ पे। इसलिए कि हम लोगों का ये ड्रीम था कि एक ऐसा रेस्टोरेंट हो जो फैमिली बेस में हो, क्योंकि यहाँ पे कोई मतलब आपका वो हार्ड ड्रिंक्स वगैरह नहीं है और फुली एंजॉय कर पाएंगे बच्चे एंड फैमिलीज और फ्रेंड्स। और बहुत सारे लोग यहाँ पे आ रहे हैं, उनको ये कॉन्सेप्ट देख करके बहुत अच्छा लग रहा है, तो हम चाहेंगे कि आप लोग भी सारे लोग आएँ। क्या फूड यहाँ का सब हलाल? जी जी बिल्कुल बिल्कुल, ये सारा फूड हलाल है, क्योंकि यहाँ पे जितने भी नॉनवेज वगैरह है ये सारे ये हलाल होकर के आते हैं जी। और डेफिनेटली समझ लीजिए ज़्यादातर हम लोग कोशिश यही करते हैं कि
मतलब हलाल दुकान से ही लिया जाए क्योंकि ये अच्छा रहता है, इसलिए यहाँ के हर फूड बहुत अच्छा है। दूसरी जो हर रेस्टोरेंट में मैंने फूड्स खाया और उससे थोड़ा देखा जाए इस रेस्टोरेंट का फूड्स मोर देन बेटर है, अल्लाह शुक्र है। यहाँ का खाने का टेस्ट, चाहे ड्रिंक्स हो या आपके कुछ भी हो, बहुत टेस्ट है, यहाँ की टेस्ट है। और यहाँ की जो एनवायरनमेंट है, यहाँ की जो स्पेसेस जगह है, ये एक फैमिली रेस्टोरेंट है। ये इंसान आके बैठ के प्लान से फूड भी इंजॉय कर सकता है, प्लस यहाँ के थोड़ा इंजॉय भी कर सकता है, फ्रेंड्स सर्कल्स हो, फैमिलीज हो, वो लोग भी लेके यहाँ आके बैठ के खा सकते हैं। बहुत सारे रेस्टोरेंट में देखे बहुत सारे भीड़ होते हैं, जगह नहीं मिलते हैं, धक्का धुक्की होते हैं, मगर इस रेस्टोरेंट का ये खासियत, ये बहुत बड़े स्पेस भी है। दूसरी चीज़, यहाँ पे इत्मीनान से आदमी बैठ के खा सकते हैं और फूड के इंजॉय कर सकते हैं।